भुना हुआ अमरूद खाया जाता है खाँसी के लिए, लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि अमरूद को भूनना कैसे है और इसको खाना कैसे है। आपको इसको बिल्कुल भी राख जैसा नहीं बनाना है, इसको हल्का-हल्का भूनना है जब इसकी सतह पूरी तरीके से काली हो जाए और उसके बाद इसको आपको गैस को बंद कर देना है। इसके बाद थोड़ा-सा मैश करके आपको इसमें काला नमक या सेंधा नमक मिला लेना है और इसके बाद खाँसी वाले मरीज़ को दीजिए, इससे आपकी जो खाँसी बिल्कुल बंद हो जाएगी। अच्छा होगा अगर अमरूद थोड़ा-सा कच्चा हो और अगर इसका साइज़ नींबू जितना हो तो और भी अच्छा है।